हे मेरे प्यारे बच्चे, क्या तुम्हें पता है कि कई बार तुम्हें ऐसा महसूस होता है कि कभी तो तुम्हें तुम्हारी विश मिल जाती है और कभी तुम्हारी विश तुमसे दूर हो जाती है तुम ऐसा बहुत बार अनुभव करते हो ऐसा बहुत बार महसूस करते हो पर तुमने कभी ये सोचा है कि ऐसा तुम्हारे साथ क्यूं होता है तो आज मैं तुम्हें बता दू कि तुम्हारे साथ ऐसा क्यूं होता है और अब आपको ये जानने के बाद मेरे प्यारे बच्चे ये गलती बार बार नहीं करनी है मेरे प्यारे बच्चे जब तुम खुद से प्यार में लिप्त होते हो जब तुम आत्मे ज्ञान से परिपून होते हो जब तुम अपना पूरा ध्यान अपनी और रखते हो जब तुम सारा फोकस खुद पर रखते हो तो तुम देखते हो तुम एहसूस करते हो और तुम ये अनुभव करते हो कि जो तुम्हारी इच्छा है वो तुम्हारे पास आ चुकी है ऐसा तुम अनुभव करते हो फिर होता ये है तुम खुशी से जूम बुखते हो और मुझे शुक्रिया करते हो और फिर तुम उस महमाया के जाल में फिर से पसना शुरू हो जाते हो वो जो तुम्हारी इच्छा है वो एक महमाया है उसमें तुम जा करके उसमें तुम लिब्द हो करके तुम फिर से खुद को भूल जाते हो मेरे प्यारे बच्चे तुम उस इच्छा में ही अपने आपको खोना शुरू कर देते हो तुम खुद को भूल जाते हो मेरे प्यारे बच्चे और यहे मुझे देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि तुम खुद को भूल जाते हो फिर तुम अपने फोकस अपने गोल से भटक जाते हो अपना फोकस बदल देते हो अपने आप से तुम प्यार करना भूल जाते हो और फिर होता ये है तुम्हारी जो इच्छा है तुम्हारी जो विश्य है वो तुमसे दूर हो जाती है मेरे प्यारे बच्चे पूरी spiritual journey का पूरी अध्यात्मी क्यात्रा का सिर्फ और सर्फ एक ही मकसद है कि आपको जीवन भर खुद को नहीं भूलना आपको जीवन भर खुद से प्यार करना है जब आप जीवन भर खुद से प्यार करते रहेंगे मेरे प्यारे बच्चे हर विश तुमें अपने आप मिलती रहेंगी लेकिन उस विश में इतना लिप्त ना हो जाएं कि तुम खुद को भूल जाएं और जब आप खुद को भूल जाते हैं तो आप देखते हैं कि आपकी इच्छा आपसे दूर हो जाती है इसलिए जब आपकी इच्छा आपको मिल जाती है फिर भी आप खुद को न भूले खुद से प्यार गरे उस विश से इतना मत अटाच हो जाएं कि आप खुद को भूल जाती है जब आप खुद को भूल जाती है तो आपकी जो इच्छा होती है, आपकी विश होती है, आपसे दूर हो जाती है तो है मेरे प्यारे बच्चे, जब भी मैं तुम्हारी विश्टु में दू, तुम्हें अपने आपको नहीं भूलना है ये तुम्हें अपने थ्यान रखना, अपना अपना प्यार करना तुम्हें अपने आपको बहुत सारा प्यार करना